तो जय श्री राम सभी को। सत्य सनातन धर्म की सदा ही जय हो, सदा ही जय हो, सदा ही जय हो। तो देखिए, आप जैसे आपने पढ़ा होगा, थंबनेल देखी होंगी आपने, आज का वीडियो हमारा बहुत अच्छा होने वाला है, ध्यान से देखिएगा। आज हम आपको एक विशिष्ट जानकारी देने वाले हैं। बहुत से लोगों के जीवन में ये घट रहा है और घट चुका है, लेकिन उन्हें इन संकेतों को समझ में ही नहीं आता है कि आखिर में ये है क्या। ठीक है, तो जैसे बहुत से लोगों के घर में रात में छत पर से धम धम की आवाज़ आती है, या बहुत से लोगों को पायल की आवाज़ सुनाई देती है, या घुंघरुओं की आवाज़ सुनाई देती है। बहुत से लोगों को यदि ऐसे अनुभव बहुत लोगों को होते हैं, लेकिन कोई तो डर के मारे बताता नहीं है, या कोई किसी को बताता नहीं है, क्योंकि शायद लोग उनकी बातों पर विश्वास करें या ना करें, ये भी एक कारण होता है। ठीक है, और एक टॉपिक है हमारे वीडियो में हम ऐड करने वाले हैं कि बहुत से लोगों को पता ही नहीं है कि पितरों की, जो हमारे पूर्वज होते हैं, उनकी तस्वीर घर में कहाँ लगानी चाहिए, किस जगह पर लगानी चाहिए और किस जगह पर ना लगानी चाहिए। ठीक है, क्योंकि क्या होता है ना कि आप सब कुछ अच्छा कर रहे हो, सेवा भाव पूजा सब कुछ अच्छा कर रहे हो, लेकिन कुछ कारणों की वजह से आपको पितृदोष लग जाता है, जिस वजह से आपकी उन्नति घट जाती है, लेकिन आपको पता नहीं चल पाता है। ठीक है, तो वीडियो ध्यान से देखिएगा, बहुत अच्छा होने वाला है। और मतलब ये जो सारी जानकारी है ना, ये सब हमारे शास्त्रों में वर्णित की हुई जानकारी है। ठीक है, तो आप अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं अगर अच्छा लगे तो, और अगर ये जानकारी आपको समझ में आए तो आप उसे शेयर कर सकते हैं, जिससे कि जिसको इस जानकारी की और ज़्यादा ज़रूरत है उस तक ये जानकारी पहुंच सके। ठीक है, और अगर हम कोई भी जानकारी आपको दे रहे हैं, बता रहे हैं, या आपके समझ में नहीं आ रही है, या आपको उसमें और कुछ कहना है, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर बता सकते हैं, हम आपका रिप्लाई ज़रूर देंगे। ठीक है, तो बढ़ते हैं अपने विषय की ओर। तो देखिए कि जैसे हम सेकंड क्वेश्चन से लेते हैं, छोटा है थोड़ा, जल्दी से बता देते हैं कि पितरों की फ़ोटो अक्सर बहुत से लोग, मतलब 70% लोग देख लीजिए कि पितरों की फ़ोटो तो सब लोग लगाते हैं, उसमें कोई बुराई नहीं है। देखिए, हमारे पूर्वज है, हम उनसे प्रेम करते हैं, तो उनकी तस्वीर क्यों ना लगाएं, लगानी ही चाहिए। लेकिन आप लोग क्या गलती कर देते हैं कि अपने पूजा घर में, या पूजा जहाँ मंदिर है, भगवान की तस्वीर रखी है, हम जहाँ पर पूजा पाठ करते हैं, उसी जगह पर पितरों की तस्वीर भी हम रख देते हैं। ठीक है, देखिए पितर भी हमारे देव तुल्य है। ठीक है, कोई गलत बात नहीं है उसमें, लेकिन भगवान और पितरों का स्थान अलग अलग होता है, ये हमें ध्यान में रखना है। ठीक है, देखिए लोग सोचेंगे कि हमें तो हमारे पूर्वजों ने हमें जन्म दिया, हमें बड़ा किया, सब कुछ सही है आपका, लेकिन अगर आप पितृदोष से बचना चाहते हैं तो आपको ये करना अनिवार्य है। ये हमारे शास्त्रों में लिखी हुई बात है, कोई मतलब मनगढ़ंत कहानियाँ नहीं है। ठीक है, तो पितृदोष लगने का ये भी एक कारण होता है। तो पितरों की फ़ोटो को आपने अपने देवी देवताओं के पास में या मंदिर में, पूजा घर में नहीं लगानी है। ठीक है, और कहाँ नहीं लगानी है, हमारे पूर्वजों की तस्वीरों को हमने मतलब घर में ऐसी जगह नहीं लगानी है कि जहाँ पर कोई बाहर से कोई अतिथि, कोई मेहमान आ रहे हैं और उन्हें वो तस्वीर दिख रही है, बाहर वालों की नज़र उस तस्वीर पर नहीं पड़नी चाहिए। ये दूसरी बात होगी। और आप अगर आपके पूर्वजों की तस्वीर को कहीं लगा रहे हैं घर में, तो एक से ज़्यादा, मतलब जैसे एक ही पूर्वज की तस्वीर एक ही घर में दो जगह नहीं लगानी चाहिए। ठीक है, एक ही स्थान पर एक तस्वीर ही लगानी चाहिए। ये बात आ गई ध्यान में आपके। अभी देखिए, पूर्वजों की तस्वीर को किस दिशा में लगानी चाहिए, जिससे कि उन्हें भी संतुष्टि होगी और उन्हें कुछ तकलीफ नहीं होगी और हमें कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा। लोग अपने बारे में ज़्यादा सोचते हैं, दूसरों की तो उन्हें कोई पड़ी नहीं रहती है लोगों को, लेकिन तो मैं आपके बारे में बता रहा हूँ कि आपका भला कैसे होगा। ठीक है, तो आपने पूर्वजों की तस्वीर को आपके
उत्तर दिशा की जो दीवार होती है उस पर लगाना है, ठीक है। अब मैं दीवार पर क्या लगाना वो सब बता रहा हूँ मैं, लेकिन मतलब उनकी पीठ उत्तर साइड में होनी चाहिए, जो कि हमारे पूर्वजों की तस्वीर का मुख है वो दक्षिण की ओर होना चाहिए, दक्षिण की ओर तस्वीर का मुंह होना चाहिए, ये ध्यान में रखिए, ठीक है। अभी हमें तस्वीर को दीवार पर टांगना नहीं है, ठीक है। देखिए खिल्ले में जो टांग देते हैं ना आप तस्वीर को, नहीं वैसा नहीं टांगना है, नहीं तो उससे भी पूर्वज नाराज होते हैं, ठीक है। आप दीवार पर लगा सकते हैं, ऐसे जो आता है ना, ऐसे आपको ऐसा एक क्या बोलते हैं उसे, प्लाईवुड का बना लेना है अच्छे से सजा के, और फिर उस पर तस्वीर रख सकते हैं आप, लेकिन उसे खिल्ली में टांगना नहीं है, इतना ध्यान रखना है आपने, ठीक है। या आप आपके घर के कपाट में भी रख सकते हैं, जो हमारी अलमारी रहती हैं वहाँ भी रख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप उनका भी विधिवत पूजा ध्यान सब कुछ करिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जो मैंने बातें बताई हैं उसका ध्यान रखिए। देखिए लोग कहेंगे कि बहुत ज़्यादा खींच रहा है बात को। अभी हम बढ़ते हैं हमारे अगले टॉपिक पर। बहुत से लोगों को रात में दम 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 छत पर आवाज़ आती है। छत चाहे पतरे की हो या मतलब सीमेंट की हो, लेकिन दम दम की आवाज़ आती है बहुत से लोगों को। देख लेना आप, जिनको अनुभव होगा वो तो मेरी बात से एग्री करेंगे ही, ठीक है। किसी किसी को पायल की आवाज़ छन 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 आवाज़ आती है, या घुंघरों की आवाज़ आती है, ठीक है, छत के ऊपर से। अब बहुत से लोगों को देखिए, ये मतलब ऐसे ऐसे अनुभव है जो लोगों ने हमसे शेयर करे हैं, जो हम आपको बता रहे हैं। बहुत से लोगों के जो दरवाज़ा होता है, मेन गेट जो होता है घर का, वहाँ पर रात में, रात्रि के समय दरवाज़ा खटखटाने की आवाज़ आती है, और आपके नाम से कोई आपको आवाज़ देता है। बहुत सी बार ऐसा होता है। तो देखिए, और ये जो क्रियाएं होती है ना, अक्सर जैसे रात में तो होती है, लेकिन 2 बजे से तो 3:30 बजे के या 4 बजे के बीच में, ये इन 2 घंटों में वह क्रियाएं ज़्यादा होती हैं, ठीक है। तो इन चीज़ों का आपने ध्यान रखना है कि अगर रात में कोई, जैसे बहुत बार दरवाज़ा खटखटाने की आवाज़ तो आती है, लोग देखते भी लेकिन उन्हें कुछ दरवाज़ा खोलने पर कोई दिखता नहीं है वहाँ पर, ठीक है। तो ये ऐसी अतृप्त आत्माएं जो आसपास भटकते रहती हैं, वो आपके घर में प्रवेश करना चाहती हैं। और देखिए, आप सोचेंगे कि रात में क्यों खटखटाते हैं, दिन में क्यों नहीं। पहली बात तो दिन में अक्सर दरवाजे खुले ही रहते हैं, और जो काली शक्तियाँ या भूत प्रेत आदि जो भी शक्तियाँ हैं, उनकी रात 2 से 4 बजे के बीच में या 12 से 3:30-4 बजे के बीच में, मतलब उनकी शक्तियाँ चरम पर होती हैं, ठीक है। ये भी एक वजह है। तो अक्सर ध्यान रखिएगा, अगर अक्सर ऐसा हो रहा है, आपके घर का कोई दरवाज़ा खटखटा रहा है या आपके नाम से कोई आपको बुला रहा है, आपने उसका रिप्लाई नहीं देना है या दरवाज़ा खोलना नहीं है। क्यों? क्योंकि देखिए, और ऐसी घटनाएं ज़्यादातर किन लोगों के साथ में हो सकती है, ये भी बता रहा हूँ मैं। देखिए, आप लोग ध्यान से देखिए कि बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है। आपने देखा होगा जैसे कि या तो किसी का घर चौराहे के पास है, या किसी के घर जहाँ पर 3 रास्ते जो फटते हैं, तिराया कहते हैं उसे, उसके पास है, या फिर रेलवे स्टेशन या रेलवे पटरी जहाँ से निकल रही है उसके पास किसी का घर है। उन्हें ये एहसास ज़्यादा होते हैं जिनका घर शमशान के पास है, कब्रिस्तान के पास है, उनको ये अनुभव सबसे अधिक होते हैं, ठीक है। जिनको होते होंगे वो मेरे बात से एग्री करेंगे, कमेंट में ज़रूर बताइएगा मुझे। और अभी देखिए, सुनिएगा ध्यान से, ये कब होता है, या तो जैसे शमशान की या चौराहे की कोई भटकती आत्मा, या रेलवे से कटकर कोई मर गया है, आत्महत्या कर ली है, अतृप्त आत्माएं जो रहती है वो अपने खाने पीने की व्यवस्था के लिए किसी का घर ढूंढती है या किसी की बॉडी ढूंढती है जिसमें प्रवेश कर कर वो सब चीज़ें ग्रहण कर सकें, ठीक है। इसलिए वो खटखटाती हैं। और सबसे बड़ा जो कारण है, ये दूसरा जो मैं बता रहा हूँ, देखिए, कोई आपके नाम की क्रिया कर देता है। आजकल
बाज़ार में मतलब 1000 रुपये में भी आपके ऊपर कोई मारण क्रिया कर देगा, ऐसा भी चल रहा है। ठीक है, तो बहुत सावधान रहना है आपने। आज के युग में मतलब जितना इंसान तरक्की कर रहा है ना, उतना ही संकटों से वो घिर रहा है, क्योंकि दुश्मन बहुत पैदा हो रहे हैं, जलने वाले बहुत है इस दुनिया में। तो आपके नाम की किसी तांत्रिक ने मारण क्रिया कर दी है, या कोई तंत्र विद्या कर दी है, या कोई प्रेत छोड़ दिया है आपके नाम का, या परिवार में किसी के भी नाम का, तब वह चीज़, वह आत्मा या वो मूठ का चला देते हैं कोई। तो ये जो तंत्र विद्याएं होती है, वो उस वक्त में हमारे घर पर आकर हमारा दरवाज़ा खटखटाती है। ठीक है, तो रात में अगर ऐसा हो रहा है तो आपने रिप्लाई नहीं देना है। अगर किसी को ज़्यादा इमरजेंसी होंगी, देखिए आज का आधुनिक युग है, टेक्नोलॉजी है, फ़ोन कर देंगे आपको। ठीक है, बात हो जाए तो खोल दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, और जो रात में जो छत के ऊपर जो दमदम छमछम की आवाज़ आती है, देखिए बहुत से लोगों का सवाल होता है कि ये कोई हमारे देवी देवता तो नहीं है। तो नहीं, पहली बात तो हमारे देवी देवता हमें कभी भी डराते नहीं हैं। ठीक है, और अगर उन्हें कोई संकेत देना भी होगा तो वो हमारे पास में रहकर ही दे सकते, क्योंकि हम दैवीय शक्तियाँ हमेशा हमारे आजू बाजू में, हमारे आसपास ही रहती हैं। छत के ऊपर से दमदम करने की आवाज़ नहीं। अगर किसी ने आपके घर पर जिंद छोड़ रखा है, जिंद, ठीक है, तो उसके जो चलने की आवाज़ होती है दम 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 दम, क्योंकि वो जिंद रात को छत पर कूदता है। ठीक है, ये आपको यकीन नहीं होगा इन बातों का, लेकिन ये सब सत्य बातें हैं। अध्यात्म में आएंगे आप तो हर अनुभव आपको होगा, पता चलेगा आपको। ठीक है, और कोई भी देवी, देखो लोगों को लगता है घुंघरू की या पायल की आवाज़ आ रही तो कोई देवी की आवाज़ नहीं है। ये सभी नकारात्मक चीज़ें हैं जो आपका ध्यान आकर्षण करने की कोशिश करते हैं, लेकिन हमें उस तरफ नहीं जाना है। ठीक है, आपकी और आपके परिवार की सेफ्टी आपके हाथ में है। ठीक है, 2 बातें थी, 2 बातें क्लियर हो गई। कोई सवाल हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। अभी के लिए चलते हैं, और ऐसी बहुत सी बातें लेकर आएंगे हम। अभी के लिए जय श्री राम। सभी को सत्य सनातन धर्म की सदा ही जय हो, सदा ही जय हो, सदा ही जय हो।